بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأتباعه بأفضل كل ما لك وبأفضل خلقك ورضا نفسك ورضا عرشك وامتداد كلماتك استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه يا ايها الذين آج 27 ربیع الثانی ہے. پیر و مرشد حضرت ابو حدیث محمد برکت علی لبنیادی کو صدر عزیز کا یوم برادت و سعادت سلسلہ عالیہ کے لیے خیر و برکت کا مجھے ماشاء اللہ. اسی حوالے سے آپ کے وکالات حکمت میں سے چند اقتباسات پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. ان کی ترتیب و تزئین ہمارے پیر و مرشد حضرت سرکار ابو علی قصر اور عزیز کی محبوب ترین سعیدہ و ساجدہ مجد صاحبزادی علی صلی اللہ تعالیٰ نے فرمائی, جن کے متعلق سرکار نے فرمایا میری یہ محبوب ترین بیٹی دنیا اسلام کی مایا ناز صاحبزادی ہے, جس کو اللہ تعالیٰ نے عین عالم شباب میں اپنی نفسانی خواہشات دین اسلام کے نچاول کرنے کی توفیق و سعادت بخشی. اس طرح کی توفیق دور حاضرہ میں اپنی نوعیت کی بے مثل قربانی ہے, جس کی مثال طریقت میں نہیں ملتی. شب و روز اپنے آرام و آرائش کو کلیت انتر کر کے میری خدمت کے لیے کمر بستہ رہتی ہے ماشاء اللہ. اگر کسی نے اس کی ذرا سی بھی بےادبی کی, میری طریقت میں اس کا کوئی مقام نہیں. انیس کا بے ادب میرے فیض سے محروم ہے اور یہ ختم الکلام ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم ولادت با سعادت. یا رب ذوالجلال والاکرام, تیرا یہ بندہ ابو انیس محمد برکت علی وفی عنہ بن والدین نگاہی بخش و جنت بی بی درویش الورا حضرت بابا گندو شاہ رونق افروز لبے دریائے ستلج کی اولاد میں سے ہے, اور شاہ ولایت حکیم امیر الحسن سہارنپوری کو سر اور عزیز کا مرید الاناب ہے. علاؤالدین میرے پیر کی رگ رگ میں رچا ہوا تھا. جب جوش میں آتے علاؤالدین کہتے اور کہنے پہ مجبور ہو جاتے مسجد گونج جاتی. انہوں نے فرمایا تم صابر صاحب جاتے رہو, انہیں کا علاقہ ہے, تم جانو وہ جانے. مخدوم صابر صاحب پیر صاحب کے روبرو فرماتے کہ تو میرا چھوٹا بھائی ہے, کبھی فرماتے تو میرا خاص آدمی ہے, پھر فرماتے میں نے ظاہر و باطن کا حال تجھے بخشا ہوا ہے, ان کے مناقب برا اور برا. حضرت قبلہ من سے صابر صاحب اکثر فرماتے دربار مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم میرا دربار ہے اور میں تیرا دربار ہوں. طریقت میں منافقت نہیں ہوتی, ایک ہو کر اور ایک بن کر ہی کوئی کسی کا کہلاتا ہے. حضرات میں نے اپنی زندگی میں صرف اپنے ہی پیر کو دیکھا ہے, کسی اور طرف متوجہ نہیں ہوا. فیضان گناہ کو ماشاء اللہ. ایک دن فرمانے لگے
मेरे लड़के को बुला कर लाओ। अर्ज की, हुजूर मैं उन्हें नहीं जानता। फरमाया, अभी तो मेरे लड़के को भी नहीं जानता। फिर फरमाया, हमारे घर से बुला लाओ। अर्ज की, मेरे आका मुझे आपके घर का पता नहीं। इस पर वो बहुत खुश हुए। अगर हम अपना जायजा लें तो हम किसी के तो क्या, अपने भी वफादार नहीं। जिसका जहां जी जाता है बिना पूछे चला जाता है, और जो जी में आता है करता है। किसी को भी किसी का न डर है न शर्म, और ना ही तरीकत की नामूस का पास। जिंदगी की हर मंजिल अदब और इसी पे इस्तकामत इंतहा है। तरीकत बाया नाज अदब आदाब की पाबंद, जरा सी बेअदबी की भी मुतहम्मल नहीं। बेअदबी लखू खा इबादत और रियाजात पे पानी फेर देती है। मोहब्बत का अदब हर अदब से मुश्किल, मुहाल भी कहें तो बेजा नहीं। जिसने भी पाया अदब ही की बदौलत और अदब ही की बरकत से पाया। हजारों सफीने दरियाए तरीकत में उतरे, डूब गए, सिर्फ अदब ही का सफीना पार गया। अदब सबसे अफजल और सबसे मुश्किल काम है। अदब को सहल मत जान, अदब की राह कठिन है। अदब महदूद अरसा तक आसान और हमेशा निभाना मुश्किल है। महबूब के अरशाद की तामील मोहब्बत का अदब है। तरीकत की असल शहर से मोहब्बत, तरीकत का उरूज बना विषय। हजूर अकदस व अकमल जनाब रसूल अकरम व अजमल अतहर व अतहर रूह फिदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत तो किसी नेक वक्त को ही नसीब होती है। शहर की मोहब्बत में तालब की कामयाबी है। तेरा कलम सिर्फ और सिर्फ तेरे पीर के कलम के ताबे हो, और तेरा पीर ही तरीकत के जुमला मदारज का मंबा। माशाल्लाह, दिल का बदलना अल्लाह ही के कब्जे कुदरत में होता है। या दिल को बदलने का इरादा फरमाता है, किसी दिल से वासल फरमाकर बदल देता है। दिलों के उस्ताद दिल होते हैं, दिल ही दिलों को पढ़ाया करते हैं। ये शाही सिक्के दिल की टकसाल में ढाले जाते हैं। ये बाबी है कस्बी नहीं, अल्लाह की तलाश में निकला था। अलाउद्दीन को पाया, दीवाना था, मस्ताना बना, बहरे अलूम के जखायर खुले, अजायब गरायब दूसरे मिले। कुदरती निजाम ने आगोश वाह की, तेरे मकाम की चादर सदा सनी रही। पासबानी मर्दों की अमानत, तेरी पासबानी बड़े ही काम की चीज है। ऐ ओ यक्ताए जुमा, तेरी नजीर नहीं मिलती, न हुआ न होगा, क्या ये नाज काफी नहीं। सिर्फ ये याद है और ये हक्कुल यकीन है कि एहराम कभी बातिल नहीं होता। एहराम दो असूल पे मबनी, दुनिया से बेरगबत, रब की तरफ रागिब। तवज्जो किसी और तरफ रागिब न हुई, और तेरी तवज्जो ही की बदौलत ये बरकात हुई। कायनात की कोई भी शय किसी भी अंदाज में तुझे खीरा न कर सकी। इनायत नहीं तो क्या है, करम नहीं तो क्या है। न पीर है न फकीर, सावर साहब के मलंग है। आशिक भी है माशूक भी, फर्जंद भी है दिलबंद भी, खाक रूप भी है खाक नशीन भी। इसी खाक नशीने पे हम फूले नहीं समाते, और मां सिवा को किसी खातर में नहीं लाते। दम दराते बैर उबर का सफर जारी रखते हैं।
जुमा तेरी निस्बत हम खाक नशीनों के बड़े ही काम आई, हर किसी के काम आई, देखने में तो कुछ भी नहीं, तेरे बनाए हुए बहुत कुछ है, तेरी प्रीत के गीत हम गाते ही रहेंगे, तेरी निस्बत के बगैर कोई किसी को पूछता तक नहीं, कौन मियां कहां से हो, ना मेरी जात ना मेरी ना सिफात, तेरे नाम ही की बस्ती बसाई हुई है और इस नाम ही की भी बजाई हुई है, तेरा हाल ही मेरे दिल का खराब है, सारा साल कुल्ला शरीफ को थामे मैं रहना, ना कुछ सुनना और ना कुछ कहना, नहवियत की हद नहीं तो क्या थी, तेरी नहवियत की मिसाल नहीं मिलती, ऐ ओ राजन के महाराजन, तेरा कलाम मकबूल है, इदराक से भरा और भरा इसी तरह फैज, या फैजल बरकात बारहा देखा, अकल शिष्ट रही सीधा रेज हुई, कमाल आलम था अपने जनाजे की नमाज खुद पढ़ी, मेरे देवर मेरे अब्बा जब जा बाहर घूमे शमसुल्लाह ने जनाजा के लिए जसिया कर रखा और इमाम के इंतजार में दस पत्ता खड़ा हुआ, एक नकाब पोश सवार आया और जनाजे की नमाज की इमामत फरमाई, शमसुल्लाह ने देखा कि शुमार जरूरत जहां तक भी उनकी नजर पहुंचती थी जनाजा पढ़ने वाले सब आ रहे थे, जब जनाजा पढ़ चुके तो शमसुल्लाह ने अर्ज की कि लोग मुझसे पूछेंगे तेरे आका के जनाजे की नमाज किसने पढ़ाई, तो क्या जवाब दूंगा, इस पर वो मुस्कुराए, चेहरा ने अलवर से नकाब सरकाई और फरमाया शबर तू मुझसे दुनिया में फनाउ फकान के बारे में पूछा करता था, उस वक्त मैं तुझे क्या समझाता और कैसे समझाता, फिर मेरे अब्बा ने अपने जस के अंदर की तरफ इशारा फरमाया वो बना है ये बता, ये कहकर मेरे आका मेरे दिल पर मेरे अब्बा इन सारी नजरों से जंगल की वादी में रुपोश हो गए, मौत मर्दों के लिए मकामे बना, मौत मर्दों के लिए मकामे बना और मुर्दों के लिए मकामे बना है, मौत मर्दों के लिए मकामे बना और मुर्दों के लिए मकामे बना है, मौत का जब भी मर्दों से सामना हुआ मौत मर्द मौत की आंखों में आंखें डालकर मुस्कुराए, मौत थरथरा उठी पुकारने लगी या अल्लाह ये उन्हीं लोग हैं जिनको किसी किस्म का गम नहीं, ना उनको जन्नत की खुशी ना दोजख का डर, ये तो तेरी आरज़ूए दीद की बेखुदी के नशे में मस्त वलस्त हैं, अल्लाह ताला हमें मर्दों की बारगाह में हाजिरी की तौफीक बख्शे, आमीन या हियो या कयूम, हाजिरी किसी की भी हो नजरअंदाज नहीं होती, कुछ ना कुछ पाकर ही रहती है, कभी खाली नहीं लौटती, जो भी हाजिर है और जो भी हाजिर हो किसी इनायत से मालूम नहीं रहता, किसी भी इनायत से कभी मालूम नहीं रहता, न ही उनकी शान के छाया, इनायत की तकसीम आम होती है और हाजिर ही को इनायत होती है भावे कोई हो, बंदा जो मस्कीन किसी आने वाले की क्या हाजत रवाई कर सकता है, मेरे अल्लाह ही हाजिर होने वालों की हाजत रवाई किया करते हैं, अल्लाह के खजाने भरपूर हैं, किसी भी शय की कमी नहीं, अल्लाह ताला सबको फैदियात फरमाए या हयो या कयूम, आमीन।